नमस्कार। मैं आज आपको कफ एंड कोल्ड के बारे में होम्योपैथिक द्वारा किस मेडिसिन से चिकित्सा करूं, इसके बारे में बताने जा रहा हूं। आप छोटे छोटे बच्चे में जो खांसी और कफ की शिकायत होती है, निमोनिया तक के जो कफ होता है, पसली चलती है, उसमें हम आपको सलाह देता हूं कि होम्योपैथिक में एंटीम टाट और हीपर सल्फर 30-30 पावर में 2-2 बूंद करके, उम्र के हिसाब से छोटे बच्चा है तो 2 बूंद 1 बूंद प्रति 2 घंटे पर इसको आधे चम्मच पानी में मिला करके और उसको पिलाएं। तुरंत आराम मिलता है और कफ से राहत मिल जाती है। बहुत फ़ायदा उसको देखने को मिलता है। इसलिए हमें आपसे अनुरोध है और सलाह है कि जब भी बच्चों में या बड़े बुजुर्गों में भी कफ का शिकायत हो, ठंड से कफ हो जाती है, खांसी हो जाती है, उसमें आप बेफिक्र एंटीम टाट और हीपर सल्फर दोनों दवाई पर निर्भर करें और 5-5 बूंद बड़े आदमी को खाएं 2-2 घंटे पे, और छोटा बच्चा 2 बूंद, 1 बूंद नवजात बच्चा है तो 1 बूंद पानी में मिला करके, आधा चम्मच पानी में मिलाकर दें 2-2 हर एक 2 घंटे पे। तो कफ का मात्रा बहुत जल्दी सूख जाता है और सही हो जाता है, पेशेंट अच्छा हो जाता है, ठीक हो जाता है। थैंक यू वैसे।